धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा, धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। बुजुर्गों सर से आ जाना। प्रेमी चरणदास इंसान पुत्र श्री गंगा सिंह वासी डंडी कदीम जिला फाजिलिका ने बताया कि जब परम पूजनीय परम पिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज ने 23 सितंबर 1990 को पूजनीय हजूर पिता संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसान को गुरु गद्दी बख्शीश की रस्म का आयोजन किया, तो उससे पहले 20 सितंबर को मुझे अर्ध निंद्रा की अवस्था में आवाज़ आई, बुजुर्गों सर से आ जाना। जब सुबह हुई तो मैंने अपने परिवार सदस्यों को उक्त बात बताई कि मुझे रात को आवाज़ आई है कि बुजुर्गों सर से आ जाना। मेरे परिवार के सदस्य कहने लगे कि कोई सपना होगा। दूसरे दिन रात को फिर वैसी ही आवाज़ आई, बुजुर्गों तुझे सरसा आने के लिए कहा है, तू मानता क्यों नहीं। मेरे गांव के पास ही गांव कहने वाला है। मैंने वहां के प्रेमी अमरनाथ से उक्त वचन के बारे में बात की कि ऐसे ऐसे आवाज़ आई है, लगता है कोई नौजवान सरसा बुला रहा है। प्रेमी अमरनाथ ने भी मुझे यह कहकर टाल दिया कि कोई स्वप्न होगा। तीसरी रात वो नौजवान लड़का सामने दिखाई दिया और उसने कहा, बुजुर्गों आज तीसरी बार कहते हैं सरसा आना, फिर मत कहना कि मुझे बुलाया नहीं। फिर मुझसे रहा न गया, मैं सरसा आने के लिए तैयार हो गया और प्रेमी अमरनाथ को कहा कि उसने सरसा जाना है तो चले, नहीं तो मैं अकेला ही जा रहा हूँ। मैं दुनियावी कामों की वजह से कुछ दिन लेट हो गया। इतने प्रेमी अमरनाथ भी सरसा जाने के लिए तैयार हो गया। हम दोनों डेरा सच्चा सौदा शाह मस्ताना जी धाम पहुँच गए। मजलिस लगी हुई थी। वहाँ शाही स्टेज पर परम पूजनीय परम पिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज के साथ वही नौजवान परम पूजनीय हजूर पिता संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसान बैठे हुए थे। मैंने प्रेमी अमरनाथ को कहा कि यह वही लड़का है जो मुझे बार बार सरसा आने के लिए कहता था। मैंने और सत्संगियों को भी बताया तो मुझे पता चला कि परम पिताजी ने इसी नौजवान लड़के परम पूजनीय हजूर पिता संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसान को गुरु गद्दी बख्शीश की है, अपना वारिस बना लिया है। डेरा सच्चा सौदा का प्रबंध व रूहानी ताकत इनको बख्श दी है। अब इन्हें संत जी कहकर संबोधन करना है। इतना कुछ देखने व सुनने पर मुझे वैराग्य आ गया और मेरी आंखों में से आंसू बहने लगे जो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। मैं सारा दिन पश्चाताप करता रहा। मुझे अत्यधिक अफसोस हुआ कि बार बार बुलाने पर भी मैं बदनसीब गुरु गद्दी नशीनी के पवित्र अवसर पर पहुंच न सका। मुझे मेरे सतगुरु बेपरवाह मस्ताना जी साईं जी व उनके स्वरूप परम पिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज ने बेशुमार प्यार बख्शा है और हजूर पिताजी के रूप में बख्श रहे हैं। मैं नादान गुनाहगार मन के पीछे लगकर दुनियादारी में फंसा रहा और सतगुरु का वचन बुजुर्गों सर से आ जाना नहीं मान सका। मैंने सतगुरु से जो भी मांगा वह ही मिला। मुझे स्वामी जी महाराज, बाबा जैमल सिंह जी हजूर बाबा सावन सिंह जी महाराज, बेपरवाह शाह मस्ताना जी व परम पिताजी शाह सतनाम सिंह जी तथा हजूर पिता संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसान सभी पवित्र बॉडियों के नूरी स्वरूप में दर्शन हुए हैं। सतगुरु जी मुझे उसी पवित्र बॉडी में दर्शन दे देते हैं जिसमें मैं करना चाहता हूँ। इन सभी को पवित्र बॉडियों में सतगुरु का नूर है। अब मेरी हजूर पिताजी के चरणों में यही विनती है कि मेरी गलती के लिए मुझे माफ़ करना और मुझे बल बख्शना कि मैं आप जी के वचनों पर अमल कमा सकूं। धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।